संसद में भी भगवंत मान, पंजाब में अकेले चुनाव लड़ रही आपका नारा। जी हां, आपको बता दें कि पंजाब में बिना गठबंधन के सभी 13 लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ रही आम आदमी पार्टी ने कैंपेन का नारा तय कर लिया है। दिलचस्प बात यह है कि आम आदमी पार्टी ने अलग अलग राज्यों के लिए अलग अलग नारे तैयार किए हैं। अरविंद केजरीवाल और भगवंत मान इस नारे को पंजाब में लॉन्च करने जा रहे हैं। बता दें कि पंजाब के लिए आपका नारा संसद में भी भगवंत मान, खुशहाल पंजाब की बढ़ेगी शान होगा। आम आदमी पार्टी ने विधानसभा चुनाव में भगवंत मान को मुख्यमंत्री का चेहरा बनाया था, जिसका आपको फायदा मिला और 117 सीटों में से 92 सीटें जीती थी। जैसा कि नारे से स्पष्ट है कि विधानसभा की तर्ज पर पंजाब लोकसभा चुनाव में आपने भगवंत मान के नाम को आगे रखा है। हालांकि दिल्ली में जहां उम्मीदवारों के नाम का ऐलान होने के बाद पार्टी ने कैंपेन लॉन्च किया था, लेकिन पंजाब में अब तक उम्मीदवारों का ऐलान आम आदमी पार्टी ने नहीं किया है। आम आदमी पार्टी के नेताओं की माने तो इस सप्ताह के अंत तक आप 13 सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा कर सकती है। वहीं दिल्ली में दो बार से सत्ता में काबिज आम आदमी पार्टी ने अरविंद केजरीवाल के नाम को अपने चुनावी कैंपेन में प्रमुखता दी है। दिल्ली में कैंपेन के लिए आपका नारा है, संसद में भी केजरीवाल तो दिल्ली होगी और खुशहाल। पंजाब से उलट दिल्ली में आम आदमी पार्टी कांग्रेस के साथ चुनाव लड़ने जा रही है। दिल्ली की 4 सीट पर उम्मीदवारों का ऐलान कर चुकी आम आदमी पार्टी डोर टू डोर कैंपेन पर फोकस करेगी। बता दें कि आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में चुनाव प्रचार अभियान की शुरुआत कर दी है। पार्टी ने साफ कर दिया है कि अगले 2 महीने में वो दिल्ली में जीत के लिए फुल प्रूफ प्लान के साथ मैदान में आ रहे हैं। आपने इंडिया ब्लॉक के सभी 7 उम्मीदवारों को जिताने की अपील की है। आप संयोजक और मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने हाल ही में जनसभा में खुद को दिल्ली का बेटा बताया और अकेले लड़ाई में जनता को साथ देने की अपील की। केजरीवाल ने दिल्ली के व्यापारियों को भी संदेश दिया। उन्होंने मुफ्त बिजली योजना से लेकर मोहल्ला क्लिनिक, पानी के बिल और सीसीटीवी कैमरे लगवाने जैसी योजनाओं में केंद्र और उपराज्यपाल पर अड़ंगा लगाने का आरोप लगाया। इस खबर को देखकर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। न्यूज डेस्क से प्रिया।